समिक्ष जे सवाल कर रही है इस अभिनेता को डेट दोस्तों अगर आपने ZTV का शो जिन्दगी की महग देखा होगा तो आपको शो की लीड अक्ट्विस महग का किरदार निभाने वाली अभिनेतरी शमिक्ष जे सवाल तो आपको याद ही होगी जिन्होंने शो में भोली भाली मह का किरदार काफी खुबसूर्ती से परदे पर उतारा था और अपनी मासूमेट से सभी का दिल जीता था लेकिन इतनी पॉप्लियर्टी हासल करने के बाद भी काफी समय से टीवी से दूर है क्योंकि आपकी फेविट अभीनेतरी इन दिनों अपनी पोस्टन लाइफ में काफी बिजी चल रही है यह इन दिनों एक अभीनेता के प्यार में पागल हो गई है और उन्हें ही डेट कर रही है तो कौन से हैं वे अभीनेता जिनके खादिर इन्होंने टीवी से दूरी बना ली है आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको उसी अभीनेता से रूबरू करवाने वाले हैं जिन्हें ये इन दिनों डेट कर रही हैं अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के अंतक बने रहीएगा साथी इस खुबसूरत अदाकारा के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूले जिन्दगी की महेक शो में महेका किरदान निभाने वाली अभीनेतरी समेक्षा जैस्वाल का जनम वही बात कर इनकी पोस्टन लाइफ की तो खबरे हैं कि एक खुबसूरत अदाकारा जिस अभीनेता को डेट कर रही हैं वे कोई और नहीं बलकि इनके शो के को स्टार करन गोहरा है पर समेक्षा ने हाली में अपनी डेट की खबरों के बारे में सुनकर सभी के सामने खुला सकिया था कि ये करन को पसंद करती हैं पर करन सिर्फ इनके क्रश हैं और कुछ नहीं तो इससाब से तो इनकी डेट करने की खबर महज एक अफ़वा साबित हुई थी पर दोस्तों क्या आप जानते हैं कि ये पहली बार नहीं हुआ कि इनके और करन की डेट करने की खबरे फैल रही है इससे पहले भी जब ये दोनों साथ में शो में काम कर रहे थे तब भी दोनों की डेट करने की खबरे सामने आई थी उस बक तो इन्होंने कुछ नहीं कहा पज़वाने कहां से ये खबर उड़ते हुए करन की पतनी के कानों में पहुँच गई तो वे सीधे सेट पर आधम की और आक्टर समिक्ष जस्वाल के साथ शो के लीड आक्ट करन वोरा की पतनी ने बतमीजे की है आक्टर की पतनी बेला ने सेट पर सब के सामने समिक्ष को थपड मारा और उनके पती से दूर रहने की च्वेतावनी भी दी थी फिर भी इनोंने उनकी पतनी को आराम से समझाया था और सारी गलत फहमी भी दूर की थी तो दोस्तों आपको शो में समिक्षा और करन की जोड़ी कैसी लगी थी आप हमें अपनी राई कमेंट करके ज़रूर बताईएगा साथी टीवी इंडस्ट्री से जोड़ी ऐसी मसालधार खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले